एक छोटे से गांव में पूजा नाम की लड़की रहती थी। वह बहुत सीधी और मेहनती थी। उसके माता पिता ने बड़े प्यार से उसकी शादी शहर के एक अच्छे घर में कर दी। शादी के पहले दिन सब कुछ बहुत अच्छा था। सास कमला देवी लोगों के सामने बहुत प्यार दिखाती थीं। अब से तू मेरी बेटी जैसी है बहू, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। पूजा की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। लेकिन शादी के कुछ ही दिनों बाद सब बदल गया। सुबह 4 बजे से रात 11 बजे तक पूजा घर का सारा काम करती। फिर भी सास हर बात पर उसे ताने देती। तेरे मायके वालों ने तुझे कुछ सिखाया नहीं, इतना धीमा काम करती है। पूजा चुपचाप सब सहती रही। उसे उम्मीद थी कि एक दिन सब ठीक हो जाएगा। उसका पति राहुल भी अपनी माँ के सामने कुछ नहीं बोलता था। वह पूजा से प्यार तो करता था, लेकिन हमेशा डरता रहता। एक दिन पूजा की तबीयत बहुत खराब हो गई। तेज बुखार में भी वह रसोई में खाना बना रही थी। अचानक उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और वह जमीन पर गिर पड़ी। लेकिन सास ने गुस्से में कहा, नाटक मत कर बहू, काम चोरी करने का नया तरीका है क्या? पूजा की आंखों से आंसू बहने लगे। उसी समय घर के बाहर जोर की बारिश शुरू हो गई। पूजा धीरे धीरे उठी और छत पर जाकर अकेले रोने लगी। हे भगवान, अगर बेटी बनाकर भेजा था तो इतना दर्द क्यों दिया? उसकी आवाज बारिश में खो गई। कुछ दिनों बाद पूजा को पता चला कि वह मां बनने वाली है। उसे लगा शायद अब घर में सब बदल जाएगा। लेकिन कमला देवी नाराज हो गईं। अगर लड़की हुई ना, तो इस घर में जगह नहीं मिलेगी। ये सुनकर पूजा का दिल टूट गया। समय बीता और पूजा ने एक प्यारी सी बेटी को जन्म दिया। लेकिन सास ने बच्ची को गोद तक नहीं लिया। पूजा अपनी बेटी को सीने से लगाकर रोने लगी। तभी पहली बार राहुल को अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने अपनी माँ से कहा, बस माँ, बहुत हो गया। पूजा इस घर की बहू नहीं, मेरी पत्नी है, और ये बच्ची मेरी बेटी। कमला देवी चुप हो गईं। उस दिन राहुल पूजा और अपनी बेटी को लेकर अलग घर में रहने चला गया। छोटा सा घर था, ज्यादा पैसे नहीं थे, लेकिन वहां प्यार था, इज्जत थी और सुकून था। रात को पूजा अपनी बेटी को गोद में लेकर मुस्कुरा रही थी। राहुल ने उसका हाथ पकड़कर कहा, माफ कर दो पूजा, मैं तुम्हारा दर्द समझ नहीं पाया। पूजा की आंखों से आंसू बह निकले, लेकिन इस बार ये आंसू दर्द के नहीं, सुकून के थे। सीख, जिस घर में औरत की इज्जत नहीं होती, वहां कभी खुशियां नहीं,